चूचू टीवी मस्ती की पाठशाला। कैसे हो तुम वैनी और स्पैनी? हम बहुत अच्छे हैं मिस्टर एक्सी। चूचू टीवी फन जोन में तुम्हारा स्वागत है। धन्यवाद मिस्टर एक्सी। चलो चले। BLUE ब्लू यानी नीला। चलो चले। चलो साथ मिलकर खेलें। वाह! खिलौने बनाने वाली मशीन के पास चलते हैं और थोड़े खिलौने बनाते हैं। खिलौने बनाने वाली मशीन। चलो अब नीली गेंद इसमें डालें।
खिलौने वाली कार। एक नीली कार। सरप्राइज! ये है खिलौने वाली चिड़िया, एक नीली चिड़िया। ये है खिलौने वाली मछली और इसका रंग नीला है। अब नीली चीजें उठाओ। नीली कार। एक नीला हवाई जहाज। ये है खिलौने वाली मछली और इसका रंग नीला है। एक नीली चिड़िया। हमने खेल खेल में नीले रंग को जाना। फिर मिलेंगे एक नए रंग के साथ। बाय बाय।